हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं हमारे रेड रूस्टर के ये एग्जॉस्ट जो मैंने अपने हिमालयन के लिए मंगाया है। वैसे रेड रूस्टर का कोई वेबसाइट नहीं है लाइक AEW का। सो मैंने ये अपने AEW का जो एग्जॉस्ट है अपने GT के लिए वो मैंने ऑनलाइन उनका वेबसाइट से मंगाया है, बट ये मैंने मंगाया है अमेजोन से फॉर हिमालयन। सो चलिए जल्दी से इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, फिर इसे इंस्टॉल करके देखते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। पैकेजिंग काफ़ी सही है और बॉक्स के अंदर है। सो सेफ्टी के लिए इन्होंने पूरा थर्मोकॉल के साथ दिया हुआ है। ये इनका मैनुअल। सो ये इनका मैनुअल, नट्स दिए हैं और स्टिकर दिए हैं, स्टिकर दिया है और एक कीरिंग भी दिया है। और ये तो हो गए सारे इसके एक्सेसरीज, बट जो मेन है वो है ये। सो अभी हम लगाएंगे इसको अपने हिमालयन में और फिर देखते हैं कि कैसा साउंड करता है। बाकी उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो एग्जॉस्ट है, सबसे पहले ये है वर्टेक्स। सो इसका जो नाम है वो है वर्टेक्स फ्रॉम रेड रूस्टर। और कंपनी जो है वो कहती है कि इसका जो नॉइज है वो बहुत ताबड़ है और इस एग्जॉस्ट से परफॉर्मेंस बूस्ट भी होता है। अब परफॉर्मेंस कितना बूस्ट होता है वो मुझे नहीं पता। फ्रैंकली स्पीकिंग मैंने ये एग्जॉस्ट लिया है सिर्फ और सिर्फ अपने बाइक का लुक चेंज करने के लिए, एंड मोर ओवर बाइक का थोड़ा साउंड भी थोड़ा चेंज करने के लिए, क्योंकि इतना दिन हो गया हिमालयन मैंने खरीदा हुआ, तो मुझे थोड़ा सा कुछ करना था। सो इसलिए मैंने ये एग्जॉस्ट मंगाया है, ना कि इसका परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट करके कि परफॉर्मेंस बढ़ेगा। बाकी इसका जो आउटर वो है स्टील के ऊपर आउटर फ्रेम है, उसके ऊपर लाइफ टाइम वारंटी है फ्रॉम रेड रूस्टर। और इससे कह रहा है ये लाइट वेट है और इससे हैंडलिंग भी इंप्रूव होगा, कंपनी का कहना है। बाकी सेरामिक कूल पैकिंग है और डिटैचेबल डीबी किलर है, जो हम डीबी किलर भी हटा के देखेंगे कि कैसा साउंड करता है। स्टॉक एग्जॉस्ट को खोल के अपने नए एग्जॉस्ट को लगाना बहुत ही आसान है, बट आपको फिर भी अगर समझ में नहीं आए तो रेड रूस्टर का ये जो मैनुअल है इसे पढ़ के आप आराम से खोल सकते हो। तो सबसे पहले हम इस हीट शील्ड को खोलेंगे यहाँ से। तो बेसिकली ये क्या करता है, ये जो जॉइंट है पाइप और मफलर का उसको कवर करता है। उसके बाद फिर हम ये जो जॉइंट सेक्शन है उस पे आएंगे। सो ये खोलने के बाद अब ये जो सेक्शन है ये हो गया ओपन। अब इसको खोलेंगे। सो ये हो गया है, अब खोलते हैं यहाँ से। तो उसके बाद एक बार ये खुल जाए तो ये एग्जॉस्ट को आप हल्के से हिला हिला के खींच लो। तो अभी हम अपने जो स्टॉक एग्जॉस्ट है उसको वे करके देखते हैं कि हमारा जो स्टॉक एग्जॉस्ट और जो हमारा नया रेड रूस्टर परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट है उसमें वे का कितना डिफरेंट है, क्योंकि वेट बहुत ही मैटर करता है जब आपका परफॉर्मेंस पे आता है। सो अभी हम वे कर रहे हैं। वे करने के लिए हमने ये मशीन लेके आए हैं, वेइंग मशीन छोटा सा। हमारा जो स्टॉक एग्जॉस्ट है वो कुछ वेव है, इसका वेट है कुछ 4 किलो 4.2 अप्रॉक्स 2 जैसा आएगा। सो 4 किलो 200 ग्राम है हमारा स्टॉक एग्जॉस्ट। रेड रूस्टर का परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट जो है ये है कुछ 2 किलो 800 अप्रॉक्स 800 ग्राम, 2 किलो 800 ग्राम। सो अराउंड आप पकड़ लो करीब 2 किलो का आपका वेट रिडक्शन है। सो चलिए अब जल्दी से इसको अपने हिमालयन में फिट करते हैं। और फिट करने से पहले हम जो स्टॉक हिमालयन से जो हमने क्लिप निकाला था उसको हम इसमें डाल लेते हैं। सो ये क्लिप हमने लगा दिया यहाँ पे अभी। सो अब ये क्लिप के साथ
इसको पहले थोड़ी देर साफ़ कर लो। सो हमारा ये जो साइलेंसर है इसको थोड़ा साफ़ कर लो ताकि जितने रस्ट है ये रस्ट निकल जाए। अच्छा है आप अगर सैंड पेपर से निकाल लो, सैंड पेपर से इसको रगड़ लो तो बेटर है, क्योंकि जितने रस्ट है वो सारे निकल जाएंगे। साफ़ करके लगे हाथ ये भी साफ़ कर देते हैं। हाँ, सो साफ़ करके इसको आप डाल लो अंदर। यस, सो हमने ये रेड रूस्टर का एग्जॉस्ट लगा दिया है। अब इसका जो साउंड टेस्ट है और जो परफॉर्मेंस टेस्ट है वो हम करेंगे बाहर। बट बाहर जाने से पहले हम इसे जो बाइक को स्टार्ट करके आइडल पे थोड़ी देर छोड़ते हैं, सो दैट ECU को भी पता चले, सिस्टम को भी, कि हमने नया एग्जॉस्ट लगाया है। This is how the stock exhaust of Himalayan sounds. So this is how अपना रेड रूस्टर का स्टॉक एग्जॉस्ट, रेड रूस्टर का परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट साउंड थोड़ा रेड करके देखते हैं। So now it's a free flow. अब विदाउट DB किलर इसका आवाज़ कैसी है ये सुनते हैं। So let's start the bike. ओ भाई साहब, पूरा आवाज़ में एक अलग सा एक पीस आ गया, अगर आप सुन सकते हो। थोड़ा इसको रेप करके देखते हैं। ओहो, ये DB किलर मेरे हाथ में है क्योंकि रखने का कोई जगह नहीं, इतना गर्म हो गया है। बट इट्स सो लाउड। So guys, I really love the product. I really love the way it looks. जो आवाज़ है विदाउट DB किलर वो तो बवाल है। बस प्रॉब्लम ये है कि मैं उसे DB किलर के बिना चला नहीं सकता, क्योंकि हिमालयन जो है मैं टूरिंग पे लेके जाता हूँ और अलग अलग स्टेट के पुलिस के अलग अलग रूल्स हैं। सो मैं उस चुंगल में पड़ना नहीं चाहता। सो इसलिए I'll keep it, I'll ride it with the DB killer. बाकी I'm really happy, really satisfied with the product. I really लव द स्टेनलेस लुक, और साउंड भी बहुत ही सुपर्ब है। विद DB किलर भी ठीक है, बट विदाउट DB किलर और ज़्यादा बेटर है। मेरा जो वीडियो है आपको आई होप अच्छा लगा। सो इफ़ यू गाइज रियली लाइक द वीडियो, प्लीज़ हिट द लाइक बटन एंड डू सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू।